الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزیزان گرامی، معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ اللہ کا کرم ہے کہ ہم آج قرآن مجید کے اس درس کی ابتدا کر رہے ہیں، اور ارادہ یہ ہے کہ انشاءاللہ پورے قرآن مجید کی تفسیر جس حد تک اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کریں گے. دعا کر لیں اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں اخلاص اور قبولیت نصیب فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. اور فرمایا فتقوا النار، پھر آگ سے ڈرو. التی وقودہا الناس والحجارہ، جس کا ایندھن لوگ ہیں اور پتھر ہیں. اعدت للکافرین، ان کا کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. وبشر الذین آمنوا، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشخبری سنا دیجئے اہل ایمان کو. وعملوا الصالحات، اور ان لوگوں کو جو نیک اعمال کریں. ان لہم جنات تجری من تحتہا الانہار، کہ ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں. کلما رزقوا، جب انہیں کوئی رزق دیا جائے گا. من ثمرۃٍ، پھلوں میں سے. رزقاً، بطور رزق. قالوا، تو یوں کہیں گے. ھذا الذی رزقنا من قبل، یہ تو وہی چیز ہے جو ہمیں دنیا میں پہلے دی گئی تھی بطور رزق. وہ اتو بہ متشابہ، اور ان کو رزق ملتا جلتا دیا جائے گا. دیکھنے میں یہی لنگڑا ہوگا جو یہاں کھاتے رہے، کہ یار یہ تو لنگڑا بار بار ہم وہاں کھا چکے ہیں، یہ پھر آ گیا. فرمایا لیکن وہ صرف شکل و شباہت میں متشابہ ہوگا. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، اور ان کے لیے پاکیزہ بیویاں ہوں گی، اور عورتوں کے لیے پاکیزہ خاوند ہوں گے. ازواج میں بیوی اور خاوند دونوں آتے ہیں، البتہ مطہرہ میں صرف بیویاں. وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور یہ اس میں جنت میں ہمیشہ رہیں گے. اس آیت میں عزیزان گرامی ایک بات پہ غور کریں. اب ترتیب پہ ذرا دھیان فرمائیں. سب سے پہلے تو کتاب کا ذکر کیا، اہل ایمان کا ذکر کیا، کفار کا ذکر کیا، منافقین کا ذکر کیا، ان کی دو خوبصورت مثالیں دیں. پھر توحید کا ذکر فرمایا، پھر قرآن کی اللہ کا کتاب ہونے کا، حضور کی نبوت و رسالت کا اس بات اور چیلنج، اور اب جو بات کہی جا رہی ہے دیکھیے کس ترتیب میں کہاں آ رہی ہے. فرمایا جو لوگ ایمان لے آئیں اور عمل صالح اختیار فرمائیں، ان کو خوشخبری دے دو جنت کی. اور عزیزان گرامی ذرا غور فرمائیں کہ قرآن مجید میں جہاں ایمان کا لفظ آتا ہے تو عمل صالح کا لفظ خود بخود ساتھ ہی آ جاتا. معلوم ہوا کہ ایمان دعویٰ ہے، عمل صالح اس کا لازمہ ہے، اس کا نتیجہ ہے، اس کا مظہر ہے. جیسے آگ جلتی ہے تو دھواں اس کا ایک مظہر ہے، پتہ چلتا ہے، دھوئیں سے پتہ چلتا ہے کہ آگ جل رہی ہے. ایمان اور عمل صالح اکٹھے اکٹھے چلتے ہیں. گزشتہ جمعہ جو میں نے آیت پڑھی،
हज के बारे में जरा उस पर गौर फरमाए। वलिल्लाहि अलन्नास हिज्जुल बैत मन इस्तता इलैही सबीला, अल्लाह के लिए लोगों पर यह फर्ज है, उनके जिम्मे है कि वो हज करें अगर हज की इस्तेआत रास्ते की। वो मन कफरा, और जो कुफर कर ले, फइन्नल्लाहा गनीयुन अनिल आलमीन। कफरा से क्या मुराद है? वो जो हज ना करे। वो मन कफरा, जो हज ना करे और काफिर हो जाए। मालूम हुआ कि अगर हज फर्ज हो और आदमी हज ना करे तो कुरान उसकी क्या ताबीर दे रहा है? काफरा, जो कुफर इख्तियार कर ले। तो अल्लाह दोनों जहानों से, मालूम हुआ कि ईमान हो और अमल सालेह ना हो तो ईमान नहीं है, कुफर है। इसलिए यहां पे फरमाया ईमान और अमल सालेह को इकट्ठे इख्तियार फरमाया कि ईमान उसके साथ अमल सालेह हो तो जन्नत, और जन्नत के बागात और नहरें और फल और उसकी जन्नत की नेमतें। यहां एक बात मैं अर्ज कर दूं कि जन्नत की नेमतों में और दुनिया की नेमतों में एक बुनियादी फर्क है। कहने को तो बराबर बराबर लगती है कि जब वही फल तो वही हमने दुनिया में खाए थे, यहां फिर वही आ गए। ऐसा नहीं है। दुनिया में जो भी नेमत है वो किसी न किसी दुख का इजाला है, वो बजाते खुद नेमत नहीं है। बहुत भूख लगी हुई थी, खाना खाया, बहुत मजा आया, खाने खाने से फारिग हो गया ना, बा फिर खाइए तो अब मजा नहीं आएगा। प्यास लगी हुई थी, आपने शरबत पिया, बहुत मजा आया, अब दूसरा गिलास पीजिए, वो मजा तो नहीं है। अब तीसरा पीजिए, अब तो मजा और भी कम हो गया, इसलिए कि प्यास कम हो गई, खत्म हो गई। अब चौथा गिलास पीजिए, ये तो सजा बन जाएगा। मालूम हुआ कि जितनी प्यास थी उतनी लज्जत आई। एयर कंडीशन कमरे में बैठे साहब बहुत मजा आया, क्योंकि बाहर गर्मी बहुत थी। आग के सामने बैठे आग तापी साहब बहुत मजा आया, क्योंकि बाहर सर्दी से ठिठर रहे थे, सर्दी को दूर किया तो आग मजा दे रही है, गर्मी की तकलीफ को दूर किया तो एयर कंडीशन कमरा मजा दे रहा है, प्यास की तकलीफ को दूर किया तो शरबत मजा दे रहा है, भूख की तकलीफ को दूर किया तो रोटी मजा दे रही है। मालूम हुआ कि यह मजा वजा कुछ नहीं है, ये सारी तकलीफें ही हैं। जिस जिस तकलीफ को दूर करते जाओ मजा आता चला जाएगा। असल चीज जो इस दुनिया में है वो मशक्कत है, तकलीफ है। वो जो गौतम बुद्ध ने कहा था ना, ये दुनिया दुखों का घर है, वो उसने गलत नहीं कहा था। ये दुनिया तकलीफ उठाने की जगह है। मशक्कत झेल झेल के हम अल्लाह की तरफ बढ़ते हैं। तो इस दुनिया की लज्जत जो है वो इतनी ही है कि आपने किसी तकलीफ का इजाला फरमा दिया तो लज्जत आ गई। जन्नत में ऐसा नहीं होगा, वहां दुख होगा ही नहीं, तकलीफ होगी ही नहीं। अब आप जो शरबत के पहले गिलास में मजा उठा रहे हैं वही दूसरे में वही तीसरे में उठाएंगे, इसलिए कि प्यास में तो कमी नहीं होगी, प्यास थी ही नहीं। वो जो चीज आप खुद इस्तेमाल करेंगे खुद उसके अंदर लज्जत है, प्यास में लज्जत वहां नहीं होगी, भूख में लज्जत नहीं होगी, तकलीफ का इजाला वहां पे नहीं होगा। तकलीफ ही नहीं होगी तो इजाला कहां से होगा? इसलिए बहुत फर्क है इस दुनिया की लज्जत में और उस दुनिया की लज्जत में। वो लज्जत वो नेमत हकीकी होगी, यहां की लज्जत जो है ये किसी तकलीफ को दूर करने का नाम है। فإن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها, अल्लाह ताला इस बात से नहीं शर्माते कि कोई मिसाल बयान करें मच्छर की या मच्छर से किसी बड़ी चीज की। فأما الذين آمنوا, वो लोग जो कि ईमान लाए हुए हैं, فيعلمون, वो ये बात जानते हैं, أنه الحق من ربهم, कि ये उनके परवरदिगार की तरफ से हक बयान किया जा रहा है। वो अमल लजीना कफरू,
और वो लोग जो कुफ्र इख्तियार किए हुए हैं फयकूलूना वो यूं कहते हैं माज़ा अराद अल्लाह बिहादा। मसलन अल्लाह ताला ने ये मिसाल बयान करके क्या चाहा है, क्या मतलब है उसका। युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा। अल्लाह ताला इस मिसाल के जरिए से या इस बयान के जरिए से इस कुरान के जरिए से बहुतों को तो गुमराह कर देते हैं और बहुतों को हिदायत दे देते हैं। जो हिदायत पाना चाहता है उसको हिदायत दे देते हैं, जो गुमराह होना चाहता है उसको गुमराही में और बढ़ा देते हैं। वो मा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, और गुमराह वो करता है तो सिर्फ फासिक लोगों को करता है। अल्लज़ीना, फासिक कौन लोग हैं, वो लोग जो के यनकुदून अहदल्लाह मिन बाद मीसाकिही, अल्लाह के साथ मजबूत अहद बांधने के बाद उसे तोड़ देते हैं। वो यक्तऊन, और काट देते हैं मा अमर अल्लाह अन युसल, मा अमर अल्लाह बिही अन युसल, जिसको अल्लाह ने जोड़े रखने का हुक्म दिया है। वह युफ्सिदून फिल अर्द, और जमीन में फसाद करते हैं। उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग बर्बाद होने वाले हैं। अच्छा जी, फरमाया हम फासिकीन को गुमराह कर देते हैं। फिस्क के मानी है खुरूज, अल्लाह की इताअत से निकल आना, इसको फिस्क कहते हैं। मासियत, गुनाह, आदमी गुनाह करे और उसको छुपाए रखे अल्लाह से और अल्लाह की मखलूक से शर्माता रहे तो ये फिस्क है, और गुनाह करे और ढीठ हो जाए, बेहया हो जाए, ना अल्लाह से शर्माए ना अल्लाह की मखलूक से शर्माए और अलल एलान गुनाह करता फिरे और उस गुनाह पे फख्र करता फिरे तो उसको फाजिर कहते हैं, वो फजूर हो गया। छुप के अल्लाह की नाफरमानी फिस्क, जाहिर करके फजूर। फरमाया कि अल्लाह ताला फासिकों को गुमराह कर देते हैं, और फासिकों की यहां तारीफ यूं की कि ये लोग वो हैं जो अल्लाह से एक अहद बांधने के बाद उसे तोड़ देते हैं, और अल्लाह ने जिसे जोड़ने का हुक्म दिया उसे काट देते हैं। भाई यहां जुड़ के रहो, यहां मिल के रहो, वहां से कटते हैं। वहदत मिल्लत का हुक्म दिया, फिरका फिरका न बनो, फिरका फिरका बनते हैं। कौन है ये? फासिक हैं। इनकी जिंदाबाद में मत जाइएगा, जरा कुरान की तरफ नजर कीजिएगा, कुरान क्या कह रहा है। ये बड़ी बड़ी जिंदाबादें दुनिया में और दुनिया तक ही रहेंगी, आखरत में ये फैसला चलेगा। जहां अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया है वहां जुड़ना है, जहां तोड़ने का हुक्म दिया है वहां तोड़ना है। मिल्लत को जोड़ने का हुक्म दिया, घराने को जोड़ने का हुक्म दिया, बीवी बच्चों को जोड़ने का हुक्म दिया, मां बाप के साथ जुड़ने का हुक्म दिया, सिला रहमी का हुक्म दिया, वहदत मिल्लत का हुक्म दिया। इसको अगर काटा तो काटने वाला फासिक है। अब उसके जुब्बा दस्तार पे ना जाइए। अजीजाने गरामी, बाज लोगों की पहचान ही ये काट है। मैं माफी चाहता हूं, बाज लोगों की और अक्सर बड़े बड़े जिंदाबादियों की पहचान सिर्फ फिरका है, तफरीका है, ये काट है। दरमियान से उनका वो फिरका निकाल लें आप, मैं नाम नहीं लेता हूं किसी का, दरमियान से फिरका ही आप निकाल लें, वो काट जो है ना वो पता चलेगा कि हाँ हजरत जीरो रह गए, कोई हैसियत ही नहीं है।
उनकी पहचान कोई फिरका है, उनकी पहचान एक मसलक और उस मसलक में तासुब और तफरीका है। यक्तऊना मा अमर अल्लाह बिही अन युसल, ये उनकी पहचान है इन बड़े बड़े जिंदाबादियों की। कुरान इनको फासिक कहता है। फरमाया कि ये लोग बजरिया कुरान गुमराह होते हैं। युदिल्लु बिही कसीरा, अल्लाह बहुतों को गुमराह कर देते हैं इस कुरान के जरिए। कुरान इनकी गुमराही का जरिया बन जाता है। इसी कुरान को लिए लिए फिरते हैं, लोगों को काटते हैं, लोगों को कुफर के फतवे देते हैं, लोगों को आपस में लड़ाते हैं, लोगों में फसाद बर्पा करते हैं। यहां कत्ल हो गया, वहां कत्ल हो गया, वहां कत्ल हो गया। ये अल्लाह के बांधे हुए अहद को तोड़ते हैं। उलाइका हुमुल खासिरून, ये बर्बाद लोग हैं। कैफ तकफुरून बिल्लाह, तुम अल्लाह से कैसे कुफर करते हो। वकुंतुम अमवातन, तुम तो बेजान थे। फवकद खलक्तुका वलम तकु शैया, मैंने तुझे पैदा किया और तू तो कोई शय ही नहीं था। मैं तुझे अदम से वजूद में लाया हूं, तुम मेरा इनकार करते हो, मुझसे कुफर करते हो। मैंने तो तुझे वजूद बख्शा है। कैफ तकफुरून बिल्लाह, अल्लाह से कैसे कुफर करते हो। वकुंतुम अमवातन, तुम तो मुर्दा थे, बेजान थे, लाशय थे। फअहयाकुम, अल्लाह ने तुम्हें जिंदगी अता फरमाई। सुम्मा युमीतुकुम, तुम्हें फिर वो मौत अता करेगा। सुम्मा युहयीकुम, उसके बाद फिर वो तुम्हें जिंदगी अता करेगा। सुम्मा इलैहि तुरजाउन, फिर तुम उसी की तरफ लौट आए जाओगे। अज़ीज़ाने करामी, कुरान मजीद के मोजज़ात में बाज मोजज़ात ऐसे हैं कि इंसान हक्का बक्का रह जाता है। अब यहां फरमाया कि देखो, तुम्हें हमने एक मर्तबे मौत से जिंदगी अता फरमाई, फिर अब जिंदगी से मौत की तरफ ले जाएंगे, फिर मौत से जिंदगी की तरफ ले जाएंगे। सूरह क़यामा की आयत पढ़ रहा हूं, इसको जरा ध्यान से सुनिए। अयहसबुल इंसान, इंसान ये गुमान करता है, अल्लन नजमा इज़ामा, कि हम उसकी हड्डियों को जमा नहीं करेंगे। बला, क्यों नहीं, यही कहते थे ना कुफार, हम जब हमारी हड्डियां जोड़ जोड़ जुदा हो जाएगा, हम मट्टी में मट्टी हो जाएंगे, तो क्या हम फिर नए सिरे से पैदा होंगे। भाई ये कैसे हो सकता है। अब जवाब सुने, बला, क्यों नहीं, कादिरीन, हम बहुत ताकत वाले हैं, बहुत कुदरत रखते हैं, इस बात पे कुदरत रखते हैं, आला अनुसव्विया बनाना, कि हम इंसान को बना दें और वैसे बना दें जैसे कि वो था, उसकी उंगलियों के पोर पोर, उसकी फिंगर प्रिंट्स भी वही ले आए। बनाना, फिंगर प्रिंट्स 1400 साल पहले, कि तुम कहते हो कि हम तुम्हारे जिस्म को बाकी ले आए, हम तो तुम्हारी फिंगर प्रिंट्स भी वही लेके आ जाएंगे। जैसे तुम अंगूठे लगाते रहे हो कागजों पे, और जो तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स थे, हम वही का वही दोबारा ले आएंगे। सुम्मा इलैहि तुरजाउन, फिर अल्लाह के हुजूर तुम खड़े हो गए, हाजिर हो जाओगे। वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्ज़ जमीआ, वही जात है कि जमीन में जो कुछ है उसने तुम्हारे लिए पैदा किया। सुम्मा इस्तवा इलस्समा, फिर वो आसमान की तरफ जलवा फरोज हुआ, आसमान की तरफ तवज्जो की। फसव्वाहुन्ना सब्अ समावात, उन्हें सात आसमान बना दिया। वह हुआ बिकुल्ली शैइन अलीम,
वो हर चीज का इल्म रखने वाला है। वो अगर जमीन में जो कुछ उसने पैदा किया वो पैदा कर सकता है, और तुम्हारे लिए पैदा किया उसने, हर चीज से तुम नफा उठा रहे हो। वो अगर आसमानों को बना सकता है, कहकशाओं को, गैलेक्सीज को, निजाम हाय शमसी को बना सकता है, तो तुम क्या चीज हो। और पहली मर्तबे अगर बना सकता है तो दूसरी मर्तबे बनाना तो और भी आसान है उसके लिए। तो वो तुम्हें उसने पैदा किया है, फिर वो मौत देगा, फिर वो जिंदगी देगा, उसके हुजूर तुम पेश हो जाओगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। एक तो ये कि आज से शायद हम सवालात का सिलसिला न कर सके, क्योंकि कुछ हमारे पास वक्त कम होता है। अगर हम सवालात के लिए वक्त निकालते हैं तो वो फिर वक्त उधर से हमें बहुत ज्यादा खींचना पड़ता है, और कुछ सवालात भी कोशिश करेंगे कि एक दो सवाल देख लीजिए ऐसे जो सिर्फ आज के प्रोग्राम के मुताबिक हो, जो आज का दर्स हुआ है अगर उससे रिलेटेड कोई सवाल होगा तो उसको मैं डॉक्टर साहब से गुजारिश करूंगा तो कर दें। बाकी सवाल आज जो है वो हम नहीं कर सकेंगे, जुमे पे छोड़ें उसको, वो जुमे पर इंशाल्लाह जो हमारा डॉक्टर साहब का प्रोग्राम होता है वहां पर वो जरा तशरीफ लाए या जो भी सवाल है आपने लिए कर कोई। उसके अलावा हमने वादा किया था कि जो पिछले दस है उसको हम प्रिंटेड फॉर्म में भी और ऑडियो वीडियो भी लेके आएंगे। ऑडियो वीडियो तो पहले भी हम करते थे, तो वो प्रिंटेड फॉर्म में भी आप अल्हम्दुलिल्लाह बाहर स्टार पर मौजूद है, वो जाकर जो देखता इंटरेस्ट का मैगजीन है उसमें वो दर्ज आ गया है। जो हजरात चाहें वो प्रिंटेड फॉर्म में दे देते हैं तो ले सकते हैं। और बस मैं यही कहूंगा अगला दर्श जो है वो बहुत ही जरूरी है कि 14 मार्च का ना करें, 14 मार्च का ना करें, वो मशकूक हो गया। अब मुझे शायद जल्दी जाना पड़ जाए। असल में मुझे बाहर का सफर करना पड़ रहा है सऊदी अरब का, और ईमानदारी की बात यह है कि उसकी सही तारीख का अभी तक अंदाजा नहीं हो रहा। अंदाजन 8-9 मार्च तक मुझे निकल जाना पड़ेगा और वापसी अप्रैल में होगी। मेरी ख्वाहिश थी कि अप्रैल मार्च के आखिरी इतवार को भी दर्श हो, लेकिन मुमकिन नज़र नहीं आता, इसलिए कि हज 26 मार्च को है, वो इतनी जल्दी वापसी मुमकिन नहीं होगी। मैं ये कोशिश करूंगा कि अप्रैल में दो दर्श हो जाएं। अप्रैल का एक पहला रख लेते हैं, अप्रैल के दूसरे इतवार को। जी आप कुछ फरमा रहे? अप्रैल में हम मार्च की कमी पूरी कर लेंगे, और अप्रैल में दूसरा इतवार किस तारीख को है, कोई हिसाब दां हो तो जरा जल्दी से बता दे। 11 अप्रैल को दूसरा है, पहला 4 अप्रैल को इतवार है, दूसरा इतवार 11 अप्रैल को है। तो जनाब फिर अप्रैल को 11 अप्रैल को इंशाल्लाह दर्शन कर लेते हैं, और उसके बाद फिर 25 अप्रैल को कर लेते हैं। अब 25 अप्रैल ही होगी ना? नहीं, 25 अप्रैल होगी। तो ये फिर हम कोशिश करेंगे, लेकिन 14 अप्रैल भी मुझे मशकूक लग रहा है, देर हो गई। 21 और 25 कर लें हजरात। 14 अप्रैल आपने 11 अप्रैल कहा, 18 अप्रैल है, अच्छा 18 अप्रैल किया जा सकता है। 18 अप्रैल और 25 अप्रैल हम इन दो इतवारों को इंशाल्लाह मिला लेंगे। 18 अप्रैल और 25 अप्रैल हम इंशाल्लाह कर लेंगे इसमें। बहुत अच्छा जनाब, और कोई सवाल आप देख लें, कोई अहम हो तो कर लेते हैं, इसलिए कि हमें जुमा इंशाल्लाह होगा हिजाज अस्पताल में, हिजाज मस्जिद में। ये तो छोड़ दें, ये तो मेरा है, ये क्या है? बस बाकी तो जी दुआ कर लेते। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
जी एक और जरूरी नाम है, मैं गुजारिश ये करूंगा कि जो भी हजरात यहाँ वो कोई भी ऐसा सवाल ना करें जो साथ बैठे किसी भाई को तकलीफ दे, ना ही उस सवाल का हम जवाब देंगे और ना ही गुजारिश करते हैं कि वो ये सवाल ही ना कोई इस किस्म का करें कि जैसे सफर के बाद ऊपर का सामने आता हो, गुजारिश यही है कि वो सवाल ऐसा ना करें क्योंकि उसका जवाब हम नहीं देंगे। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدي، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اسم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمها ورحيمهما ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين جزاكم الله خيرا